तो दोस्तों अगर आप यहाँ पे रेडमी का डिवाइस यूज़ करते हैं और रेडमी के डिवाइस में अगर आप यहाँ पे ईयरफोन को प्लग इन करते हैं और प्लग इन करने के दौरान अगर आप यहाँ पे म्यूजिक को सुनते हैं तो अगर आपका यहाँ पे ईयरफोन काम नहीं कर रहा है तो आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि इसको आप कैसे यहाँ पे सॉर्ट आउट कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं ये मेरे पास एक वायर वाला यहाँ पे ईयरफोन देखने को मिल जाएगा। तो इसको सबसे पहले मैं आपको प्लग इन करके दिखाऊंगा और यहाँ पे आपको म्यूजिक सुना के दिखाऊंगा तो आपको यहाँ पे पता चलेगा कि यहाँ पे जो ईयरफोन है वो काम नहीं कर रहा है। यहाँ पे सबसे पहले मैं अपने मोबाइल को ओपन कर लेता हूँ और ओपन करने के बाद यहाँ पे एक म्यूजिक को मैं यहाँ पे प्ले करके आपको दिखाऊंगा। तो प्ले करने से पहले इसको मैं यहाँ पे प्लग इन कर लेता हूँ। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मैंने इसको प्लग इन कर लिया है और प्लग इन करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको प्लग इन वाला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो ईयरफोन यहाँ पे प्लग हो चुका है। जब आपका यहाँ पे प्लग हो जाए और प्लग होने के बाद यहाँ पे मैं चल जाता हूँ मी म्यूजिक में और मी म्यूजिक में जाने के बाद मैं यहाँ पे म्यूजिक को प्ले करूँगा। तो यहाँ पे देख लेता हूँ, ये आप देख सकते हैं मी म्यूजिक आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे मैं अपना माई म्यूजिक में जाऊँगा और माई म्यूजिक में जाने के बाद एक यहाँ पे मैं सॉन्ग को यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो ये सॉन्ग आपको देखने को मिलेगा तो इसको मैं यहाँ पे प्ले कर लेता हूँ। तो आप देख सकते हैं ये मेरा जो सॉन्ग है यहाँ पे प्ले होना चालू हो गया है। और साथ में मैं यहाँ पे क्या करता हूँ कि वॉल्यूम को यहाँ पे इंक्रीज कर लेता हूँ। तो यहाँ पे फुल वॉल्यूम मैं आपको करके दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो वॉल्यूम है यहाँ पे फुल किया हुआ है। यहाँ पे वॉल्यूम फुल हो चुका है और उसके बाद अब मैं आपको यहाँ पे टेस्ट करके दिखाने वाला हूँ कि यहाँ पे जो आपको देखने को मिलता है ईयरफोन काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो चलिए देख लेते हैं। तो दोस्तों आपने यहाँ पे देखा कि मैंने यहाँ पे प्लग इन करने के बाद यहाँ पे आपको सुनाया तो यहाँ पे जो मेरा दोनों ईयरफोन है वो काम नहीं कर रहा है, दोनों ईयर प्लग यहाँ पे काम नहीं कर रहा है। तो ये प्रॉब्लम अगर आपको देखने को मिलता है या हो सकता है कि आपको जो सिंगल स्पीकर है वो आपका यहाँ पे काम करे तो इस वीडियो में आपको इसका सॉर्ट आउट बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले आप अपने मोबाइल के सेटिंग में चले जाएँ और सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा एडिशनल सेटिंग का। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे में जो आपको एडिशनल सेटिंग वाला ऑप्शन देखने को मिल रहा है इस पर आपको यहाँ पर क्लिक करना है। जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा एसेसिबिलिटी वाला। तो एसेसिबिलिटी वाला जो ऑप्शन देखने को मिल रहा है तो इस एसेसिबिलिटी पे आपको टैप कर देना है। यहाँ पे टैप करने के बाद ऊपर में आपको 4 ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो सबसे पहले आपको जनरल का ऑप्शन देखने को मिलेगा, विजन का देखने को मिलेगा, हियरिंग का देखने को मिलेगा, फिजिकल का देखने को मिलेगा। तो आपको जो हियरिंग वाला ऑप्शन है इस पर यहाँ पे क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं जो आपको ऑडियो बैलेंस देखने को मिल रहा है। ये ऑडियो बैलेंस यहाँ पे आपको लेफ्ट और राइट 2 तरह का यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो अगर आपका यहाँ पे ऑडियो बैलेंस अगर बैलेंस नहीं किया हुआ है या आपका ये मान लीजिए कि आपका लेफ्ट साइड पर पूरा किया हुआ है या आपका राइट साइड में पूरा किया हुआ है तो ऐसे सिचुएशन में जो आपका ईयरफोन है हो सकता है कि आपका यहाँ पे काम नहीं करे या आपका ईयरफोन का जो एक साइड है वही आपका यहाँ पे काम करे। और उसके अलावा मैं आपको यहाँ पे मोनो ऑडियो के बारे में बताऊंगा। तो सबसे पहले तो आप इसको क्या करें कि यहाँ पे बैलेंस कर ले। तो यहाँ पे आप बीच में जैसे इसको बैलेंस कर लीजिएगा तो आपका जो लेफ्ट और राइट वाला जो आपको ईयरफोन देखने को मिलता है वो आपका यहाँ पे बैलेंस हो जाएगा। अब जैसे आपका यहाँ पे बैलेंस हो जाता है उसके बाद फिर से मैं आपको यहाँ पे सुना देता हूँ कि काम कर रहा है कि नहीं। तो दोस्तों आपने देखा कि ये दोनों ईयर प्लग मेरा यहाँ पे अब काम कर रहा है। पर दोस्तों अभी भी यहाँ पे एक प्रॉब्लम आपको देखने को मिल जाती है। तो वो कौन सी प्रॉब्लम देखने को मिलती है? तो यहाँ पे जो आपको मोनो ऑडियो देखने को मिलता है अगर आप इसको यहाँ पे ऑन कर देते हैं तो ऑन करने के बाद अब आपको यहाँ पे जो आपको ईयर प्लग देखने को मिलता है उसमें दोनों में जो आपको साउंड देखने को मिलेगा वो आपको अब यहाँ पे बैलेंस देखने को मिलेगा। तो दोनों साउंड आपको यहाँ पे बैलेंस देखने को मिलेगा। तो अगर ये ट्रिक आप यहाँ पे अपनाते हैं तो आपका जो ईयर प्लग वाला प्रॉब्लम देखने को मिलता है वो प्रॉब्लम अब आपको देखने को नहीं मिलेगा।